उर्दू टीचर के महजद सामीन वालेकुम अबुल कलाम कहते हैं एक रात खाने के वक्त मेरी वालिदा ने सालन और जली हुई रोटी मेरे वालिद के आगे रख दी मैं वालिद के रदे अमल का इंतजार करता रहा कि शायद वो गुस्से का इजहार करेंगे लेकिन उन्होंने इंतहाई से खाना खाया और साथ ही मुझसे पूछा कि आज स्कूल में, में मेरा दिन कैसे गुजरा मुझे याद नहीं कि मैंने क्या जवाब दिया लेकिन उसी दौरान मेरी वालिदा ने रोटी जल जाने की मज़रत की मेरे वालिद ने कहा कोई बात नहीं बल्कि मुझे तो ये रोटी खाकर बड़ा मजा आया उस रात जब मैं अपने वालिद को शब बख़ैर कहने उनके कमरे में गया तो उनसे इस बारे में पूछ ही लिया क्या बाकी आपको जली हुई रोटी खाकर मजा आया उन्होंने प्यार से मुझे जवाब दिया बेटा एक जली हुई रोटी कुछ नुकसान नहीं पहुँचाती मगर तलख रद अमल और बदजबानी इंसान के जज्बात को मजरूह कर देते हैं मेरे बच्चे ये दुनिया बेशुमार नपसंदीदा चीजों और लोगों से भरी पड़ी है मैं भी कोई बेहतरीन या मुकम्मल इंसान नहीं हूँ और मैं ये समझता हूँ कि हमारे इर्द गिर्द के लोगों से भी गलती हो सकती है एक दूसरे की गलतियों को दरगुजर करना रिश्तों को बखूबी निभाना अला जरफी का मुज़ाहिरा करना ही ताल्लुक में बेहतरी का सबब बनता है हमारी जिंदगी इतनी मुख्तसर है की इसमें माजरत और पछतावों की कोई गुंजाइश नहीं होनी चाहिए